يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. فقد قال الله جل وعلا في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه تمام قسم کی تعریف کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے جو ساری کائنات کا خالق و مالک بادود درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے حبیب رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. حضرات, خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ایک آیت کریمہ اور ایک چھوٹی سی حدیث آپ کے سامنے پیش کی ہے, جن دونوں کا ترجمہ چاہتا ہوں کہ بیان کروں تاکہ موضوع سمجھ میں آ جائے. اللہ رب العالمین نے سورہ مجادلہ آیت نمبر 11 میں ارشاد فرمایا کہ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات, کہ اللہ رب العالمین دو لوگوں کے درجوں کو آخرت میں بلند فرمائے گا, ان کے ساتھ وی آئی پی ٹریٹ ہوگا اللہ کی طرف سے, انہیں خاص ویلو اور اہمیت اللہ تعالیٰ دے گا. اس میں سے نمبر ایک, جو اللہ پر ایمان لائے. اللہ رب العالمین نے کہا کہ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم, تم لوگوں میں سے جو ایمان لائے, جو اہل ایمان ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو علم دیے گئے ہیں, ان کے درجات اللہ کے پاس بلند ہوں گے. تو اس آیت کریمہ سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ علم کا ویلو اور اہمیت کتنی زیادہ اسلام میں ہے. علم سے یاد رہے کہ یہاں علم سے مراد علم شرعی ہے, دینی علم ہے, کہ جس کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ رتبے اور درجات بلند فرمائے گا, اور بقیہ علوم بھی ہو سکتے ہیں اگر اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ان کو عملی جامہ پہنایا جائے. جو حدیث میں نے پڑھی, اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ تم لوگوں میں سب سے بہترین وہ شخص ہے جو قرآن کو سیکھتا اور سکھاتا ہے. سب سے اچھا, اس پوری کائنات میں بہترین جماعت وہ جماعت ہے جو قرآن سیکھتی اور سکھاتی ہے. تو اس میں اہل علم علماء اور طلبہ دونوں شریک ہیں, اور دونوں اللہ کے نزدیک سب سے بہترین لوگ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. میرا موضوع تھوڑا متفرق ہے, تھوڑا بہت علم کے بارے میں بات ہو جائے گی, ہدایت کے بارے میں بات ہوگی, علماء کے متعلق گفتگو ہوگی, اور آپ لوگوں کی ذمہ داری کیا بنتی ہے اس وقت دور حاضر میں, اس پر گفتگو ہوگی, اور پھر بات ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. ہدایت کے متعلق اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ فَإِمَّا يَعْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. سورہ بقرہ آیت نمبر 38 اور 39. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں ہدایت کے بارے میں بیان فرمایا. ہدایت, فَإِمَّا يَعْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى, اگر اللہ نے کہا کہ جب میری طرف سے ہدایت آپ کے پاس پہنچ جائے, ہم انسانوں کے پاس ہدایت آ جائے, فمن تبع ہدایا, اور جس نے اس ہدایت کی اتباع کی, اس ہدایت کو مانا, اسے فالو کیا, اس پر اس کو عملی جامہ پہنایا, فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون, تو ایسے لوگوں پر کوئی خوف نہیں, ایسے لوگوں پر کوئی خوف نہیں ہے, ولا هم يحزنون, اور نہ ایسے لوگ غمگین ہوں. اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کے بارے میں اپنی طرف سے خوف اور ڈر کو ختم کرنے کی بات کہی کہ جو بھی مسلمان یا جو بھی انسان ہدایت کو آنے کے بعد اسے قبول کر لے, اس کی اتباع کرے, تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہ تو اسے خوف ہونا چاہیے
اور نہ اسے غمگین ہونا چاہیے، یہ رب العالمین کی طرف سے مزدہ۔ بتائیے ذرا کہ جس رب العالمین جو اللہ تعالیٰ ساری کائنات کو چلاتا ہے، جو اللہ رب العالمین ایک ایک چیز پر اپنا کنٹرول رکھتا ہے، جو اللہ تعالیٰ سیکنڈوں میں چاہ لے لوگوں کو ختم کر دے، جو رب العالمین زلزلے کی شکل میں، بارش اور سیلاب کی شکل میں، سونامی لہروں کی شکل میں اچانک نہ جانے منظر کیا سے کیا کر سکتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ اے مسلمانوں، یا اے وہ انسانوں جو ہدایت کو اتباع کرتے ہو، تمہیں ڈرنے اور خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے جو شرط لگائی ہوئی ہے، فمن تبع ہدایا، جس نے میرے ہدایت کی اتباع کی، اتباع اور پیروی کی، دینداری کو اس نے اپنایا، اسے فالو کیا۔ سوال سب سے بڑا یہ ہے کہ دینداری اور ہدایت کو ہم فالو کیسے کریں گے؟ کیا بغیر علم کے کریں گے؟ کیا سنی سنائی باتوں سے کریں گے؟ کیا ہم نے مولوی صاحب ہمیں آ کر کے بچپن میں قرآن شریف پڑھا کر چلے گئے بس کافی ہے؟ کیا ہمارے والدین ہمیں نماز پڑھانا سکھا دیے وہی کافی ہے؟ کیا نکاح کے موقع پر ایک مولانا صاحب کو نکاح پڑھنے کے لیے بیٹھا لیا جائے وہی کافی ہے؟ کیا عقیقے کے موقع پر دعا پڑھنے کے لیے مولانا کو بلا لیں وہی کا نہیں؟ میرے دوستو نہیں، اس ہدایت کا علم بھی ضروری ہے۔ تو یہاں ہدایت کو جو رب العالمین نے بیان فرمایا کہ جو میری ہدایت کو پا لے، تو ہدایت کو پانے کا مطلب ہدایت کو سیکھ لے، سمجھ لے، اس کو اچھے انداز سے جان لے۔ صحابہ کرام کیا کرتے تھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے، سیکھتے تھے، سمجھتے تھے، اس کے بعد عمل کرتے تھے۔ اور دنیا نے یہ منظر دیکھا کہ رب العالمین کے حبیب نے اتنا شاندار شاگردوں کا لشکر تیار کیا جس نے پوری دنیا میں نام روشن کیا، جس نے پوری دنیا میں نام روشن کیا، ہدایت کو سمجھا، اس پر عمل کیا، اور پھر وہ کسی سے ڈرے نہیں۔ کبھی وہ مال سے نہیں ڈرے، کبھی وہ اولاد سے نہیں ڈرے، کبھی وہ گھر والوں اور بستی والوں سے نہیں ڈرے، کبھی وہ ملک والوں سے نہیں ڈرے، کبھی وہ زمین کا خطرہ ان کو نہیں خطرے میں ڈالا، سب کچھ قربان کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ہدایت کو سمجھ گئے تھے، وہ ہدایت کے فائدے کو سمجھ گئے تھے، جو رب العالمین نے کہا فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کیسے لوگوں کو کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا۔ والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور جن لوگوں نے کفر کیا، وکذبوا بآیاتنا، ہماری آیتوں کو جھٹلایا، قرآن کی آیتیں، قرآن کے احکام، قرآن کے مسائل نبوی طریقے سے نبی کے زبانی ہم تک پہنچی، لیکن اسے جھٹلایا، اس کو نہیں مانا، اس پر عمل نہیں کیا، اس مسئلے کو نہ چھیڑو، اس مسئلے کو نہ چھیڑو، ان سے نہ پوچھو، ان سے نہ پوچھو، یہ بتا دیں گے، وہ بتا دیں گے، یہ قرآن کا مسئلہ ہے، یہ فلاں کا مسئلہ ہے۔ علی گڑھ میں باقاعدہ ایک شخص نے، تبلیغی جماعت سے تعلق تھا اس شخص کا، اس نے کہا جب ہم لوگوں نے درس قرآن شروع کیا کہ قرآن مت پڑھو ورنہ عمل زیادہ کرنا پڑے گا۔ یہ مسلمانوں کے اندر سے یہ باتیں اٹھ رہی ہیں کہ قرآن پڑھو گے عمل زیادہ کرنا پڑے گا، حالانکہ رب العالمین نے پیدا کیوں کیا ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ وہ چیک کرے، وہ ایگزامن کرے، وہ امتحان لے اللہ تعالیٰ کہ بہترین عمل کس کا ہے۔ تو بہترین عمل کس کا ہوگا؟ جو علم دین کو سیکھے گا، اور اللہ رب العالمین کی آیات ہی میں ہدایت ہے۔ تو جس نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا، اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، حالانکہ یہاں پر ان آیتوں کے انکار سے مراد کفار و مشرکین ہیں، جو اسلام کو اور اللہ کے نبی پر ایمان نہیں لاتے، اسلام کو نہیں مانتے۔ اسی طرح سے دوسری آیت سورہ طٰہٰ آیت نمبر 123 اور 26 میں اللہ رب العالمین نے ہدایت کا تذکرہ فرمایا اور کہا کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فلا يذل ولا يشقى، کہ جس کے پاس، اگر تمہارے پاس میری جانب سے ہدایت آ جائے، فمن اتبع ہدایا، اور جس نے میری ہدایت کی اتباع کی، فلا يذل ولا يشقى، وہ گمراہ نہیں ہوگا، وہ بدبخت نہیں ہوگا، وہ اچھا انسان بن کر کے ابھرے گا، اسے کوئی گمراہ نہیں کہہ سکتا، وہ صراط مستقیم کا پیامبر اور صراط مستقیم پر چلنے والا ہوگا وہ۔ یہ اللہ رب العالمین نے کہا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے آگے ومن اعرض عن ذکری، اور جس نے میری ہدایت سے انکار کیا، یہاں ذکر سے مراد یہی ہدایت ہے، کہ جس نے میرے ذکر سے انکار کیا، اللہ رب العالمین نے کہا فإن له معيشة ضنكا، ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے، ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے، ونحشره يوم القيامة أعمى، ہم اسے قیامت کے دن اندھا اٹھائیں گے، کیسا اندھا، آنکھ سے نابینا ہوگا اس کو، وہ دیکھے گا ہی نہیں۔ میدان محشر میں اللہ تعالیٰ جب اٹھائے گا ایسے لوگوں کا جنہوں نے رب کے ذکر اور رب کی ہدایت سے انکار کیا، یا رو گردانی کی، یا منہ پھیرا، اللہ تعالیٰ ان کا حشر کیا کرے گا؟ دنیا میں زندگی تنگ ہو جائے گی، سکون اطمینان کچھ نہیں میسر ہوگا، ہاں لاکھوں دولت آ جاتی ہے پھر بھی انسان پریشان ہے،
करोड़ों का आदमी पता चला अपनी बिल्डिंग में चढ़ करके खुदकुशी कर लिया, फला शख्स के बारे में पता चला कि कोई सुकून ही नहीं है, फला शख्स के बारे में पता चला उसके घर वाले सब किसी न किसी परेशानी में मुबतला ही रहते हैं, न जाने कैसे कैसे आलम में लोग जिंदगियां बिताते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा जब अल्लाह ताला अंधा उठाएगा तो ये लोग कहेंगे قال ربي لما حشرتني أعمى, ऐ हमारे रब, ऐ मेरे पालनहार, आज हमें अंधा करके क्यों उठाया जा रहा है, لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا, हालांकि दुनिया में मैं देखा करता था, मेरी आंखें सही सालिम थी। अल्लाह ताला कहेगा قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها, ऐसे ही जब हमारी आयतें तुम्हारे पास आईं, जब हमारे दलाइल तुम्हारे पास पहुँचे, कुरान की आयतें तुम्हारे पास पहुँची, कुरान पढ़ करके सुनाया गया, ये कहा गया कि कुरान पढ़ो समझो इस पर अमल करो, कुरान करीम के मुताबिक ज़िंदगी को बेहतर बनाओ, जब ये समझाने की कोशिश की जाने लगी कुरान करीम ही कामयाबी का ज़रिया और कामयाबी की ज़मानत है, तो कुरान करीम का इनकार किया तुम लोगों ने, कुरान करीम पर भरोसा नहीं किया, कुरान करीम पर ईमान नहीं लाए, तो तुमने वहाँ हमें बुलाया था मनसफा नसीता, तो आज हम तुम्हें बुला रहे हैं, वो कदा लिखा यो मतुनसा, आज हम तुम्हें भुला देंगे, आज तुम्हें भुलाया जा रहा, अल्लाह ताला भुला देगा। अब ज़रा सोचें कि जिस इंसान की पैदाइश का मकसद दुनिया के अंदर ये हो कि उसकी आखिरत संवर जाए, जिस इंसान की पैदाइश का मकसद दुनिया के अंदर ये हो कि वो अल्लाह की इबादत करे, जिस इंसान की पैदाइश का मकसद और अम्बिया के भेजने का मकसद ये है कि इंसानों को हिदायत की तरफ लाया जाए, यही इंसान अगर आखिरत में जाकर अल्लाह ताला उसे भुला दे तो इससे बड़ा नुकसान क्या हो सकता है। ये दुनिया तो हमेशगी की नहीं है ना, हम सबको पता है कि मरना है हमें, कब ज़िंदगी की रूह कब से उन शरीर से परवाज़ कर जाए हम जानते हैं, कब अल्लाह ताला हमारे जिस्म से रूह को अलग कर दे कोई इंसान जानता है, ये इंसान वही जान पाता है जब मुसीबत और परेशानी आती, जब मुश्किलात की घड़ी से दो चार होता है तब उसे याद आता है कि नहीं हमें अच्छा काम करना चाहिए था, हमें अल्लाह ताला से डरना चाहिए था, हमें नमाज रोज़ा करना चाहिए था, हमें कुरान पढ़ना चाहिए था। लेकिन दोस्तों और भाइयों बुजुर्गों, ज़रूरत इस बात की है कि हम इन बातों को ज़हन नशीन रखें, और इन जिसमें हिदायत की बात अल्लाह ताला ने कही है ये हिदायत तभी जानेंगे जब आप इल्म हासिल करेंगे। क्या हासिल करेंगे? अल्लाह ताला ने नबी को कहा फस्तमसिक बिल्लज़ी उहिया इलैक, ऐ नबी जो आपकी तरफ उतारा गया है यानी कुरान, जो वही नाजिल की गई है, इसे मजबूती से पकड़ लीजिए। अल्लाह ताला ने किसको कहा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। हम उन्हीं के उम्मती हैं। अल्लाह ताला आगे कहते हैं इन्नका अला सिराति मुस्तकीम, बेशक आप सिराते मुस्तकीम पर। सिराते मुस्तकीम को अगर हम चाहते हैं कि हमें मिल जाए तो अल्लाह ताला ने कहा कि ए नबी आप सिराते मुस्तकीम पर हैं, और सिराते मुस्तकीम पर कैसे हैं कि आप अपने रब की जानिब से नाजिल करदा वही की इत्तबा और पैरवी के उसे मजबूती से पकड़ रहे हैं। व इन्नहु लज़िक्रुल लक, बेशक ये हिदायत है, ये नसीहत है आपके लिए भी, वले कौमिक और आपकी उम्मत के लिए और आपकी कौम के लिए भी। वसौफ़ तुसअलून, और अनकरीब तुम सब पूछे जाओगे। अल्लाह ताला पूछेगा कि हमने कुरान दिया था, हमने आयतें दी थी, इस पर कितना अमल हुआ, इसको कितना वैल्यू दी गई, कितना अहमियत दिया गया। अल्लाह ताला पूछेगा, और हमसे भी नहीं नबी से भी पूछेगा। अल्लाह ने कहा लज़िक्रुल्लक वले कौमिक वसौफ़ तुसअलून, तुम सब पूछे जाओगे, सबसे अल्लाह ताला सवाल करेगा। तो इल्म शरई का जानना कितना ज़रूरी है, आइए ज़रा देखें कि जो बातें बतलाई गई उससे भी पता चला कि इल्म शरई बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आज का बंदा घर में पैदा होता है, बड़ा हो जाता है, इंतकाल की उम्र को पहुंच जाता है, उसे पता ही नहीं है कि नमाज़ क्या है, रोज़ा क्या है, हज क्या है, ज़कात क्या है, दीन के मसाइल क्या हैं, अकायद क्या हैं, ईमान क्या हैं, ईमान की शाखें कितनी, ये सब कुछ नहीं पता, ये सब कुछ नहीं पता। अल्लाह ताला ने कहा कुल हल यस्तवी लदीना यालमून वल्लदीना ला यालमून, ऐ नबी आप इनसे सवाल करें कि क्या जानने वाले और ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं? ये रब्बुल आलमीन ने कहा कि पढ़ा हुआ इंसान और अनपढ़ इंसान बराबर नहीं हो सकते, सूरह ज़ुमर आयत नंबर 9। और दूसरी आयत जो मैंने पढ़ी इल्म की अहमियत पर कि इल्म शरीक का जानना कितना, तो इसी अल्लाह के नबी ने कहा कि तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल मुस्लिम, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर ज़रूरी, हर मुसलमान पर इल्म हासिल करना, ये तो सबको याद है कि इल्म हासिल करो चाहे चीन जाना पड़े, जो कि रवायत सही नहीं है, लेकिन नबी ने किस लिए कहा, क्यों कहा वो बात कि इल्म हासिल करना ज़रूरी है, उस पर किसी को ध्यान नहीं, किसी को उस पर ध्यान नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी तरह से कहा इल्म शरई का हासिल करना बेहद ज़रूरी है। शरई मसाइल अगर हैं, मान लीजिए शरई मसाइल, और लोग इल्म हासिल तो उतना करते नहीं ना उतना अहतमाम करते हैं, तो उसमें उसके आदाब क्या हैं,
अगर शरई मसाइल के बारे में सवाल किया जाए तो उसके आदाब क्या हैं। आज के ज़माने में बहुत बड़ा फितना पैदा हो गया कि लोग थोड़ा बहुत जान गए, जैसे बल्लिगुअन्नी वलव आया, कि अगर एक आयत का इल्म है तो उसे लोगों तक पहुँचाओ। इस हदीस की रोशनी में लोग गलत माना निकाल लिए, हर कोई दाई बन गया, हर कोई मुफ्ती बन गया, हर कोई मसले का हल पेश करने लगा और ऐसे ऐसे मसलों का जवाब देने लगे कि जब आप सुने उन मसाइल को तो आप हैरान हो जाएंगे कि बंदा बोल कैसे रहा है, ये जुर्रत कहाँ से उसके अंदर आई, कितने धड़ल्ले से बातें बोलकर चला जा रहा है, उसे डर भी नहीं लगता। आइए ज़रा देखें कि इस्लाम में शरई मसाइल के बारे में गुफ्तगू करने पर क्या बात कही गई है। ये सब आप ही लोगों से मुतालिक चीज़ें हैं, मैं इसीलिए बयान कर रहा हूँ और आखिर में फिर तस्करा करूँगा इंशाल्लाह आप लोगों के कोर्स के मुतालिक, कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं, वो कहते हैं कि या युहन्नास मन अलिमा शैयन फलियकुल बिह, अरे लोगों जिस चीज़ का इल्म तुम्हें हो उसके बारे में बतलाओ। अगर कोई पूछे, अगर कोई सवाल करे और उसके बारे में इल्म है तो उसको बतलाओ। वमन लम यअलम, और अगर ना जानते हो, अगर ऐसा सवाल किया जाए जिसके बारे में ना मालूम हो, फलियकुल अल्लाहु अलम, तो कहो कि अल्लाह ताला बेहतर जानता है, अल्लाह ताला बेहतर जानता है। फ़इन्ना मिनल इल्म अन तक़ूला लम्मा ला तअलम अल्लाहु अलम, क्योंकि ये शरीयत में से है कि अगर आपको किसी चीज़ का इल्म नहीं है तो उसके बारे में कहिए कि अल्लाह ताला ज़्यादा बेहतर जानता, मैं नहीं जानता, अल्लाह ताला जानता है। इसी तरह से अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया अपने नबी से, कुल मा असअलकुम अलैहि मिन अज्र, कि ऐ अल्लाह के नबी आप कहिए, ऐ मेरे रसूल कहिए कि मैं तुमसे दावत और तबलीग का कोई बदला नहीं चाहता हूँ, कोई अदर नहीं चाहता हूँ। वमा अना मिनल मुतकल्लिफीन, और ना ही मैं तकल्लुफ़ करने वालों में से, तकल्लुफ़ करने वालों में से मतलब कि जिस चीज़ का मुझे इल्म नहीं है मैं वो नहीं बताता हूँ। और कितने मसाइल आपको मिलेंगे जिसमें सहाबा अल्लाह के नबी से पूछ रहे हैं, अल्लाह के नबी खामोश हैं, कितनी मिसालें मिलेंगी कि अल्लाह के नबी से सवाल पूछा जा रहा है और अल्लाह के नबी खामोश हैं। लेकिन आज का दाई वो अपनी बेइज्जती समझता है, कैमरे के सामने खड़ा है, लाइव वो दिखा रहा है फेसबुक पर और यूट्यूब पर और टीवी चैनल्स पर, और ये सोचता है कि मैंने अगर जवाब नहीं दिया तो मेरी बेइज्जती हो जाए। अल्लाह अकबर, रुतबा इतना बड़ा हो गया हमारा और आपका, अब कितना बड़ा, कितनी बड़ी जुर्रत हमारा आप कर रहे हैं कि शरीयत के मामले में ऐसी चीज़ का बोलना जो हम नहीं जानते उसके बारे में, अल्लाह के नबी वसल्लम कैसी बातें, कितनी वईदें आई हैं। तो कभी भी किसी चीज़ के बारे में जब तक इल्म ना हो तब तक नहीं बोलना चाहिए। और यकीन जानिए मेरे दोस्तों, आप लोग उन फ़कीहन के तालिब इल्म हैं, हमारे असातज़ा उस्ताद की हैसियत रखने वाली शख्सियत भी मौजूद है, आप सब लोग ये जान लें कि मदारिस के बच्चे जो असातज़ा की निगरानी में और उनसे ताल्लुक बना करके रखते हैं वो कभी अपनी तरफ से कोई लफ्ज़ नहीं बोलते। हम ही लोगों के बाद जब भी कोई सवाल आता है, जब तक हम बड़े उलमा से राबता नहीं कर लेते ये जुर्रत होती ही नहीं कि मैं कुछ बोल पाऊँ। तो सबसे बड़ा फ़ायदा आप लोगों का यहाँ कुन फ़कीहन से जुड़ना यही है कि इंशाअल्लाह आपके अंदर भी यही सलाहियत पैदा होगी, उलमा और असातिज़ा के दुरूस सुन करके उनके करीब बैठ करके ये सलाहियत और ये हिम्मत आपके अंदर, ये हौसला आएगा कि आप उलमा से जुड़े रहेंगे, आप उलमा से जुड़े रहेंगे। जिसका इल्म ना हो फसलु आला ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अगर इल्म नहीं है, नहीं पता है किसी चीज़ के बारे में, फ़ौरन अहले इल्म से राबता कायम करना चाहिए। और अल्लाह के नबी ने क्या कहा, अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं। अंबिया क्या छोड़ करके गए, दिरहम दीनार, मालो दौलत, जायदाद, दुनिया की हुकूमत, खिलाफत, क्या छोड़ कर गए, हैं दीन का इल्म छोड़ करके गए। अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के क्या हैं, वारिस हैं। इसी तरह से इल्म दीन की हिफाजत करना, इल्म दीन की हिफाजत करना मुसलमानों की जिम्मेदारी है, मुसलमानों की जिम्मेदारी है इल्म दीन की हिफाजत करना। अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, इन्ना अल्लाह ला यख़बिज़ुल इल्म इंतज़ाअन यंतज़िउ मिनल इबाद, अल्लाह ताला इल्म को अपने बंदों से खींच करके नहीं उठाएगा कि बंदों के दिलों से इल्म को खींच ले, ऐसा करके अल्लाह ताला इल्म को नहीं उठाएगा। कैसे निकाल उठाएगा, वलाकिन यख़बिज़ुल इल्म बिक़ब्ज़िल उलमा, लेकिन अल्लाह ताला इल्म उठाएगा कैसे, उलमा को उठा करके, यानी उलमा का इंतकाल हो जाएगा। लाइब्रेरियाँ रहेंगी, बड़ी बड़ी लाइब्रेरियाँ रहेंगी, बड़ी मशहूर लाइब्रेरियाँ होंगी, किताबों का अंबार होगा, लेकिन समझाने वाला, बुझाने वाला, बताने वाला, अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर चाहता तो सिर्फ किताब नाजिल कर देता कुरान और कहता जाओ समझ लो, सब लोग हिदायत पा जाओ। लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा किया नहीं किया ना, बल्कि 23 साल की मुद्दत में
आहिस्ता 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 समझाने वाली शख्सियत मुरब्बी उम्मत मोहम्मद रसूलुल्लाह को भेज करके यही पैगाम दिया कि इस्लाम और दीनी तालीमात को सीखना एक उस्ताद के ज़रिए से कितना ज़रूरी है कि नहीं ज़रूरी है, इससे अंदाज़ा करें। तो अल्लाह ताला उलमा को उठा लेगा, तो उलमा की जमात मौजूद हैं तो उनसे ताल्लुकात बना करके रखना वक्त की अहम ज़रूरत। अल्लाह ताला अल्लाह के नबी कहते हैं हत्ता इज़ा लम युबकी आलिमन, यहाँ तक कि कोई आलिम नहीं बचेगा तब क्या होगा, इत्तखदन नासु रुसन जुहाला, लोग किसको बनाएंगे अपना अमीर अपना सरदार, जाहिलों को। यहाँ से पता चलता है कि सरदार भी उलमा बनेंगे, कौन बनेगा, नहीं समझ में आई बात। अल्लाह ताला उलमा के इंतकाल करके उठा लेगा तो एक वक्त आएगा अहले इल्म ख़त्म हो जाएंगे। अल्लाह के नबी ने कहा कि इत्तखदन नासु रुसन जुहाला, लोग जाहिलों को अपना अमीर बनाएंगे, इससे पता चलता है कि उलमा को ये वैल्यू देना चाहिए। उलमा ये इमाम होते हैं, ये सरदार होते हैं, ये हक और बातिल के फैसले करते हैं, ये सही और गलत की तमीज़ करते हैं, ज़िंदगी को कैसे गुजारना है कैसे बिताना है कैसे रहना है कैसे सहना है, बच्चों के हकूक़ क्या हैं, बीवी के हकूक़ क्या हैं, पड़ोसियों के हकूक़ क्या हैं, रबते कैसे हों, तजारत कैसे हो, ताल्लुकात कैसे हों, ये कौन बताएगा, उलमा बताएंगे। तो उलमा को जब अथॉरिटी देंगे तब तो समझाएंगे, वरना फिर यही होगा कि उलमा को ख़रीद लिया जाएगा। हाँ, आज लोग होते हैं बहुत बड़े बड़े सेठों का नाम आता है कि उलमा को अपने जेबों में रखते हैं, उलमा की बुराइयां करते हैं, उलमा को गालियां देते हैं और ये कहते हैं कि उलमा चंद रोटियों के बदले हमारे घरों पर पड़े रहते हैं, ऐसे अल्फाज मुझे मुंबई की सरजमीं पर सुनने को मिला है। ये इस तरह के आलम और इस तरह के वाकयात और इस तरह के हालात बन चुके हैं कि जिससे आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि उलमा की कदर उलमा की मंजिलत क्या है। इसलिए मेरे दोस्त और भाइयों यहाँ से समझें कि तखदन नास रोसन जो हाला, लोग जाहिलों को अपना अमीर बनाएंगे अपना सरदार बनाएंगे। फसलू, उनसे सवाल होगा, लोग उनसे सवाल करेंगे, मसाइल का सवाल उनसे, जाहिर सी बात है जब कोई मरकजी शख्सियत तैयार होती है तो हर कोई चाहता है कि मैं उसी से पूछूं, मैं उसी से सवाल करूं, हाँ मैं उसी से मसला तलाश करूं, तो उन्हीं से सवाल होगा। फफ्तहू बग़ैर इल्म, तो बग़ैर इल्म के वो फतवा देंगे, बग़ैर इल्म के वो फदल्लू वादल्लू, खुद गुमराह होंगे उनको भी गुमराह करेंगे। ये सही बुखारी और मुस्लिम की रवायत है। तो इससे अंदाज़ा करें कि इल्म की हिफाजत करने की कितनी अहमियत है। अब इल्म की हिफाजत यही तो है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, सबसे बेहतरीन वो लोग हैं जो कुरान सीखते हैं और सिखलाते हैं। गोया कि नबी ने उम्मत को तलकीन किया कि इल्म की हिफाजत करो। इल्म की हिफाजत कैसे होगी, मदारिस से होगी, मकातिब से होगी, मसाजिद से होगी, उलमा के ज़रिए से होगी, उलमा के शागिर्दों के ज़रिए से होगी। तो कुन फ़कीहन में आपका आना, आपका इसमें शामिल होना, गोया कि आप नबवी मिशन में दाखिल हैं, आप दीन की हिफाजत करने वालों के लश्कर में शामिल हैं कि आप भी दीन की हिफाजत करना चाहते हैं। इसी तरह से अल्लाह के नबी ने खुतबे हज्जतुल वदा के मौके पर कहा कि लयुबल्लिगु शाहिदुल गायब, कि जो यहाँ मौजूद हैं वो गैरों को पहुँचाएँ। ये भी इल्म की हिफाजत की एक शक्ल है कि जैसे आप यहाँ पर सीखते हैं, आप यहाँ पर सीखेंगे मसाइल को, आप यहाँ पर चीज़ों को जानेंगे, आप लोगों तक जाकर पहुँचाएंगे, एटलीस्ट कम से कम अपने घर वालों तक, अपने बीवी बच्चों तक, अपने भाई बहनों तक, अपने रिश्तेदारों तक, अपने पड़ोसियों तक, अपने मुतअल्लिकीन तक इतना तो पहुँचाएंगे। तो ये इससे दीन की हिफाजत होगी। इसी तरह से कभी भी कोई काम करें हम और आप, तो उस काम को करने से पहले उसके बारे में इल्म हासिल करना बेहद ज़रूरी है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी में बाब कायम किया, क्या बाब कायम किया, बाबुल इल्म क़ब्ल अल क़ौल वल अमल, अमल और कौल से पहले इल्म का जानना, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब कायम किया। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े फ़कीह थे, फ़कीह उम्मत अगर कहा जाए इसमें कोई शक नहीं, जिन्हें इमामुल मुहद्दिसीन कहा जाता है, उन्होंने जिस अहादीस से जो बाब कायम किया है वो बहुत बड़े मसाइल उससे मुस्तंबत होते हैं। उलमा इसके बारे में आपको ज़रूर बतलाते होंगे। इमाम बुखारी ने कायम किया कि कौल और अमल से पहले इल्म का हासिल करना, दलील क्या ली, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, ये इस कुरान करीम की आयत से अल्लाह ने कहा फ़अलम, जान लो इल्म हासिल करो कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है। तो इससे उन्होंने लिया कि इल्म हासिल करना, इसी तरह वस्तग़फिर लिज़म्बिक, और अपने गुनाहों से माफ़ी तलब करो। तो अल्लाह ताला ने पहले इल्म का तज़किरा फरमाया, उसके बाद इस्तिग़फ़ार गुनाहों से माफ़ी का तज़किरा फरमाया। इससे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने यह बाब कायम किया कि इल्म हासिल करना बेहद ज़रूरी है। बग़ैर इल्म के कुछ बोलना शिर्क से बड़ा जुर्म है, बग़ैर इल्म के कुछ बोलना, ये आज बहुत सारे नौजवान दाई दावा करते हैं कि मैं बहुत बड़ा दाई हूँ,
उम्मत के मसाइल में बोलते हैं, बहुत बड़े बड़े फतवे दे देते हैं, उन्हें समझना चाहिए, उन्हें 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 बहुत सुकून होता है कि मैं शिर्क तो नहीं कर रहा, मैं शिर्क कहाँ कर रहा हूँ। बगैर इल्म के बोलना शिर्क से बड़ा जुर्म है। आइए देखें कैसे दलील। सूरह आराफ आयत नंबर 33। قل انما حرم ربي ربي الفواحش ما ظهر منها ما بطن والاثم والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون۔ یہ آیت کریمہ، اس کا ترجمہ، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے، میرے رب نے فحش کاموں کو جو ظاہر ہیں یا جو چھپی ہوئی اسے حرام قرار دیا ہے۔ اب فحش کام میں آج کا نوجوان نسل جان لے کہ موبائل جو ظاہر گناہ ہے تو دنیا دیکھتی ہے، جو باطن گناہ ہے، باطن گناہ میں اپنے کمرے میں تنہائی میں رہ کر موبائل کا استعمال اچھے طریقے سے کرتے ہیں کہ برے طریقے سے کرتے ہیں۔ کتنے بڑے پہ ہندوستان کے بارے میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ پورن مووی انڈیا میں دیکھے جاتے ہیں۔ اب یہ ضروری نہیں کہ وہ ہندو دیکھتے ہیں کہ مسلمان، ہاں انسان دیکھتے ہیں نا، سب سے زیادہ پوری دنیا میں۔ تو یہاں پر اس آیت کریمہ کی روشنی میں اللہ کے نبی، انما حرم ربی الفواحش، نبی کہہ دیجئے کہ بے شک میرے رب نے فحش کاموں کو حرام قرار دیا ہے۔ وہ فحش کام چاہے ظاہر ہو، چاہے باطن ہو، چاہے چھپے ہوئے ہوں، چاہے اعلانیہ ہو، دونوں حرام ہیں، دونوں حرام ہیں۔ والاثم، اسی طرح سے گناہ، والبغی بغیر الحق، اور ظلم بغیر کسی حق کے، وان تشرکوا باللہ، اور یہ کہ اللہ کے ساتھ شرک کرو، اسے بھی اللہ نے حرام قرار دیا ہے۔ مالا بن نزل بھی سلطانہ، جس کے متعلق کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی ہے۔ وان تقولوا اللہ ما لا تعلمون، اور یہ کہ تم اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایسی بات کہو جو تم نہیں جانتے ہو۔ کیسے پتا چلا کہ یہاں پر شرک سے بھی بڑا جرم یہ بغیر علم کے بولنا؟ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کریمہ کے متعلق کہتے ہیں کہ اس میں محرمات کے چار مراتب بیان کیے گئے۔ کتنے؟ چار مراتب، محرمات کے، حرام کردہ چیزوں کے چار مراتب بیان کیے گئے۔ نمبر ون، سب سے پہلے ہلکا گناہ، فواحش، ان کو دیکھنا، ان کو دیکھنا، یہ کرنا، وہ کرنا، یہ فواحش، یہ غلط کام ہے، یہ گناہ کے فواحش کام ہے، چھوٹا، تھوڑا ہلکے ہیں۔ اس کے بعد شدید، اس سے شدید حرمت والا گناہ کیا ہے؟ اسم، گناہ، اس سے بڑا، فحش سے بڑا، اور ظلم۔ پھر ان دونوں سے عظیم حرمت والا گناہ کیا ہے؟ شرک۔ پہلا فحش، فواحش کام، چھوٹے موٹے جو غلط کام ہوتے ہیں، اسم اور ظلم، اس کے بعد شرک۔ سب سے عظیم تر حرمت والا کیا ہے؟ بغیر علم کے شریعت میں کچھ کہنا۔ یہ چار مراتب شرح عقیدہ واسطیہ صفحہ نمبر 56 پر ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے چار درجات اور چار مراتب بیان کیے ہیں، اور اس سے دلیل لی ہے کہ بغیر علم کے کچھ بولنا شریعت کے بارے میں شرک سے بڑا جرم ہے، اور شرک سے بڑا۔ اس سے اندازہ کریں کہ شریعت کے متعلق سوچ سمجھ کر بولنا کتنا ضروری ہے۔ کتنے دائیوں کے بارے میں سنا کہ کہتے ہیں کہ مجھے پتہ نہیں ہوتا سوال کا جواب، لیکن جب صاحب سوال کرتا تبھی میں دماغ چلانے لگتا ہوں کہ اس کا جواب کیا ہوگا۔ اللہ اکبر، یہ علماء لائبریریاں قائم کر کے، اتنی بڑی بڑی کتابوں کا مطالعہ کر کے پوری زندگیاں صرف کر دیتے ہیں، اور کسی مسئلے کا جواب دینے کے لیے کئی کئی دل لگا دیتے ہیں۔ آج ہمارا دائی کہتا ہے کہ ساحل سوال کرتا ہے، میں تب تک جواب تیار کر لے۔ اللہ، یہ عالم ہے، افسوس کا مقام ہے کہ نہیں؟ ہاں، افسوس کا مقام ہے کہ نہیں؟ شرک سے خطرناک گناہ۔ ہاں، عالم دین کا مقام کیا ہے؟ آپ لوگ الحمدللہ علم دین سیکھ رہے ہیں، عالم دین کا مقام کیا ہے؟ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ سب سے بڑے مبارکباد کے مستحق شیخ حفظہ اللہ ہیں، کہ ایسے عالم میں جب لوگوں کے بارے میں اعتراضات ہونے لگے کہ کون دائی ہے، کون نہیں دائی ہے، کون دین کا کام کر سکتا ہے، کون نہیں کر سکتا ہے، کون دینی تعلیمات کو عام کر سکتا ہے، کون نہیں کر سکتا، جب ان جھگڑوں میں لوگوں نے کتابیں لکھنا شروع کر دی کہ فلاں فتنہ، فلاں فتنہ، فلاں فتنہ، شیخ نے عملی طور پر عملی جامہ پہنایا، کہا کہ نہیں، عصری علوم حاصل کرنے والے نوجوانوں کے لیے بھی ایسے ادارے کھولے جائیں یا ایسے انتظامات کیے جائیں کہ وہ شرعی علوم کو علماء کی شاگردی میں جان سکیں۔ صرف گوگل سے پڑھ کر کے، صرف نیٹ سے پڑھ کر کے عالم نہ بنے، دائی نہ بنے، بلکہ اہل علم کے پاس آئیں، زانوے تلمز خم کریں، ان کے پاس رہیں، ٹھہریں اور جانیں۔ ابھی میں کھانا کھا رہا تھا دوپہر میں، بہت اچھا لگ رہا تھا آپ لوگوں کو دیکھ کر کے۔ مجھے وہ ایام یاد آ گئے جب ہم جامعہ سلفیہ بنارس میں پڑھا کرتے تھے، کہ جب کھانا دیکھتے تھے اور کھانے کا ٹائمنگ ہوتا تھا، صبح سے لے کر کے دوپہر تک کھانے کا انتظار کرنا، بھوک سے اتنی زبردست، اتنی شدت ہوتی تھی بھوک کی کہ میں بتا نہیں سکتا، کہ عالم ہوتا تھا 10 روپیہ یا 5 روپیہ ہفتہ ہم لوگوں کو خرچہ ملتا تھا۔ اور جب میں دیکھا کہ آپ لوگ خوش ہیں، مسکرا رہے ہیں، میں کھانا دے کر کے اللہ کا شکر ادا کیا کہ الحمدللہ کہ شیخ نے اتنا بہترین انتظام آپ کے لیے کیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔
मदारिस में लाडलों को भेजना वालदेन की सबसे बड़ी कुर्बानी है। शेख 5 मिनट और दे दो मुझे। वालदेन की बहुत बड़ी कुर्बानी है। माएँ अपने लख्त जिगर को कैसे छोड़ती हैं इसका अंदाज़ा कभी अपने लाडले को कुछ दिन छोड़ करके देखें गई। तो उलमा की जब इज्जत कम की जाती है ये सब भूल जाते हैं कि उलमा आखिर में है कौन और कितनी कुर्बानियाँ उनके पीछे दी गई हैं। आलिम दीन का मकाम क्या है? याद रहे आलिम दीन से मुराद वही आलिम दीन है जो दीनी तालीमात को और कुरान सुन्नत की तालीमात को मनहज सलफ़ की रोशनी में हैं उसको फैलाता हो, उसे आम करता हो। अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं, अबू उमामा बाहिली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी सल्लम के पास दो लोगों का तज़किरा किया गया, अहदुहुम आबिद वल आखिर आलिम, एक आबिद और एक आलिम दोनों का तज़किरा हुआ। तो अल्लाह के नबी ने जवाब दिया, क्या कहा? फ़ज़लुल आलिमी अलल आबिद, आलिम की फजीलत एक आबिद पर। आबिद किसे कहते हैं? जो इबादत करता बहुत ज़्यादा इबादत करता हो, तहज्जुद खूब पढ़ता हो, नवाफिल के दागी खूब करता हो, खूब अच्छे काम खूब नेकियां करता हो। अल्लाह के नबी ने कहा कि एक आलिम की फजीलत एक आबिद पर ऐसे है का फजली अला अदनाकुम, जैसे मेरी फजीलत तुम लोगों में सबसे छोटे पर, सबसे अदना पर। सहाबा में सबसे अदना सहाबी, सबसे ऊपर कौन सहाबी हैं? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सबसे बुलंद मकाम सहाबा में सबसे अदना साहबी। हम लोग तसव्वुर नहीं कर सकते कौन हो सकता है। अल्लाह के जैसे मेरी फजीलत सबसे अदना शख्स पर है ऐसे आलिम की फजीलत आबिद पर है। इससे अंदाज़ा करें कि कितनी अहमियत एक आलिम की है। जिन उलमा की अहमियत आज के ज़माने में वो नहीं रह गई, उस पर तवज्जो देने की ज़रूरत। फिर अल्लाह ने भी इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह वमलाइकतहू, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते, वअहलुस समावात वल अर्द, और आसमान वाले और ज़मीन वाले, हत्तल नमलतु फी जुहरिहा, यहाँ तक कि चींटियाँ अपनी सुराखों में, वह हत्तल हूतु, वो यहाँ तक कि मछलियाँ, ये सब जो पानी में हैं ये सब एक मुअल्लिम के लिए दुआएँ करती हैं। लयुसल्लून अला मुअल्लिम इन्नास अलखैर, कि जो मुअल्लिम खैर और भलाई की लोगों को तालीम देता हो सिखलाता हो इसके लिए कितने लोग दुआएँ दे रहे हैं। जिस आलिम को आप यहाँ बैठकर सुनते हैं उसकी वैल्यू इतनी है। जो आलिम सफ़र करके न जाने कितने दुरूस अटेंड करता है, जो आलिम न जाने कहाँ कहाँ जा कर के इल्म दीन को बतलाता और सिखाता है, उसकी फजीलत प्यारे नबी ने क्या कहा? हाँ, क्या कहा कि अल्लाह ताला दुआएं करता, अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला दुआएं कर रहा है। कितनी बड़ी बात है। आज अगर कोई मुंबई का कोई गवर्नर या मुंबई का कोई ऑफिसर आपको बुला ले तो फिर खुशी के मारे फूले नहीं समाएंगे। कायनात का मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन, वो अल्लाह ताला दुआएं कर रहा है आपके लिए, मुअल्लिमीन उलमा के लिए। तो कितनी बड़ी फजीलत है मेरे दोस्तों भाइयों। आसमान वाले जितने फरिश्ते हैं, जिन फरिश्तों के बारे में आता है कि आसमान कभी कभी चरचराने लगता है, इतनी भीड़ हो जाती है आसमान पर, इतने फरिश्ते हैं, कितने न जाने कितने सालों बाद एक फरिश्ते को दोबारा सजदा करने में लग जाते हैं अल्लाह ताला की। कितने लोग हैं ज़मीन में, कितने लोग हैं चींटियाँ, कितने अल्लाह अकबर मछलियाँ, ये सब एक मुअल्लिम के लिए। ये रवाह तिर्मिज़ी, इमाम तिर्मिज़ी ने इसे रवायत किया है और इसे किताबुल इल्म में इसे तज़किरा किया है, और इस हदीस को हसन ग़रीबुन सही कहा है। इसी तरह से अल्लामा तबरानी ने भी और अल्लामा ज़िया ने भी इसे नकल किया है, मिराज नंबर 1 सफ़ा नंबर 319। आलम दीन का मकाम, इल्म शरई की बका, इल्म शरई की बका कैसे होगी, ये जो इल्मी इल्म तालीम जो है बचेगी कैसे, ये अमल से बचती है, अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। जहाँ पर ईमान का तज़किरा है वहीं पर अमल सवालह का तज़किरा है कुरान में, हाँ कि नहीं? आमनु अमल सवालहत, हाँ मनु अमल सवालहत, देखिए जहाँ भी ईमान का तज़किरा वहाँ पर अमल सवालह का तज़किरा। तो अमल सवालह ज़रूरी है, जो सीखें उस पर अमल करें। सहाबा किराम के नक्श कदम पर चलें कि सहाबा किराम सीखते थे अमल करते थे। वो कभी ये नहीं कहते थे कि ये है तो यूँ है तो वो है तो आ है तो ये है ना, कुछ नहीं। सीख लिया समझ लिया उस पर अमल करते थे। कुन फ़कीहन के तलबा के लिए एक ख़ास पैगाम ये आप तमाम के लिए कि आप सब लोग एक बात याद रखें कि एक रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान का मुसलमान सिर्फ 4% मदरसों में पढ़ने जाता है। कितने? 4%। 96% कहाँ जाता है पढ़ने? जो पढ़ते हैं उनकी बात कर रहा हूँ, असरी उलूम के लिए, असरी उलूम में, दुनियावी तालीमात में जाता है।
अब चार किस्म के लोग या 4% लोग कितने लोगों तक पहुंचा पाएंगे दावत? और असरी उलूम में जो लोग हैं या जो यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस या स्कूलों में हैं पढ़ने वाले या पढ़ाने वाले, मदरसे के लोगों की बातें वो सुनने के लिए तैयार भी नहीं रहते हैं। उनके जहन में बना हुआ है कुर्ता पैजामा पहनकर टोपी लगाकर कोई बात करेगा वो नहीं उनको समझ में आएगा। कोई टाई लगाकर पैंट शर्ट पहन करके समझाएगा थोड़ा VIP अंदाज से तो उनकी समझ में बातें आएंगी। तो आप लोग असरी उलूम को के लिए ब्रिज के तौर पर काम करें। शेख के लिए हम लोग शुक्रिया अदा करते हैं शेख का, आपकी शेख को अल्लाह ताला जजाए खैर दे कि बहुत बड़ा काम शेख ने किया कि आप लोगों को ब्रिज का काम करना है असरी उलूम और दीनी उलूम के बीच में। ये काम आप बेहतर तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि आप देखिए कि जब हम उलमा के प्रोग्राम यूनिवर्सिटीज़ में करवाते हैं तो उसमें उतनी आवाम नहीं आती जितनी आवाम मॉडर्न तालीम याफ्ता लोगों के को एज ए स्पीकर जब बुलाया जाता है तो उतनी आती। अलीगढ़ की तारीख में मेरे दोस्तों, अभी चंद महीनों पहले हमने फैज़ सैयद का प्रोग्राम करवाया था, एडवोकेट फैज़ सैयद साहब का, उतनी भीड़ कभी हुई नहीं थी। हालांकि उससे एक महीना पहले हम हिंदुस्तान के बहुत मायानाज शख्सियत, दो शख्सियात थीं, अहले इल्म थे, बड़े उलमा थे, उनको बुलाया तो यूनिवर्सिटी का वो हॉल खाली था, भरा हुआ नहीं था। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपकी बातें सुनने के लिए असरी उलूम के लोग ज़्यादा लपकते हैं, ज़्यादा मायल होते हैं। तो आप जो भी चीज़ें सीखें उसे उन तक पहुँचाएँ। मान लीजिए आप चीता कैंप में रहते हैं, मान लीजिए आप भिवंडी में रहते हैं, मान लीजिए आप कुरला में रहते हैं, मान लीजिए आप मलाड में रहते हैं, कहीं भी जिस एरिए में रहते हैं, उस एरिए में रह करके आपको जिस दिन यहाँ छुट्टी मिलती है, छुट्टी क्या बल्कि 15 दिन में 2 दिन आपको यहाँ आना रहता है, आप 15 दिन में 1 दिन ऐसा बनाएं कि करीब का जो जो स्कूल है या जो कॉलेज है वहाँ पर आप दीनी कैंप लगाएंगे, जैसा भी तरीका हो, चाहे उसको सोशल इस्लामिक नाम दें, चाहे उसको सोशल वर्क का नाम दें, चाहे जो नाम दें, आप इस अंदाज से काम करना शुरू करें और असरी उलूम के लोगों तक इस्लाम को पहुँचाने की जिम्मेदारी आप लें। और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद और यकीन है कि आप लोग इस पर भरपूर काम करेंगे और तवज्जो देंगे। रब से दुआ कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को जो भी टूटी फूटी बातें इधर उधर की बातें बयान की गई हम सबको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।